हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल ब्यूटी ऑफ हिमाचल में। तो फ्रेंड्स, जो आज का मेरा ये वीडियो है वो है तितर बर्ड के अंडों के बारे में। तो यहाँ पे घास काटते बार 5 अंडे मिले हैं। तो आइए आपको भी दिखाता हूँ कैसे होते हैं तितर बर्ड के अंडे। आपको दिखाऊंगा मैं तितर बर्ड के अंडे, और आप ये देख सकते हैं यहाँ पे 5 अंडे हैं यहाँ पे। ये देखिए, तितर तो यहाँ से उड़ गया जो बर्ड था, उसके अंडे यहीं पर ही हैं। ये देख सकते हैं आप, ये तितर बर्ड के अंडे हैं। ये 5 अंडे हैं यहाँ पे। एक बार पहले भी मुझे घास काटते बार जंगली मुर्गी के अंडे मिले थे, और आज मिले हैं तितर बर्ड के। ये देखिए, इस तरह के होते हैं ये अंडे। 5 अंडे हैं, ब्राउन सा इनका कलर है। और ये देखिए, साथ में ये सारी यहाँ पे घास नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, आजकल बरसात का मौसम है तो चारों तरफ एकदम हरा भरा है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।